हाउ टू फिक्स नोटिफिकेशन प्रॉब्लम इन योर व्हाट्सएप एप्लीकेशन। तो व्हाट्सएप अगर आप चला रहे हो तो व्हाट्सएप चलाते समय आपको एक प्रॉब्लम होता होगा कि व्हाट्सएप में आपको नोटिफिकेशन का इश्यू आ रहा होगा कि व्हाट्सएप में जब भी आपको कोई फ्रेंड आपका मैसेज सेंड कर रहा है आपको व्हाट्सएप पर, लेकिन वो जो नोटिफिकेशन है व्हाट्सएप का वो आपको नहीं आ रहा है, चाहे वो कॉलिंग का नोटिफिकेशन हो या किसी मैसेज का नोटिफिकेशन हो, या जब भी आपको कोई फ़ोटो वीडियो भी अगर आपको सेंड करे तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको नहीं आ रहा है। तो अगर आपको ये इशू फेस करना पड़ रहा है अपने व्हाट्सएप में और आप इसका सॉल्यूशन चाहते हैं और आप व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन के प्रॉब्लम को फिक्स करके उसे ठीक करना चाहते हो, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो यहाँ पे मैं आपको 3 सेटिंग बताऊँगा, वो आपको प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना। सबसे पहला जो फर्स्ट सेटिंग है, आपको सबसे पहले जाके अपने प्ले स्टोर पे जाके आपको अपना जो व्हाट्सएप का एप्लीकेशन है उसे आपको देखना है कि आपका व्हाट्सएप एप्लीकेशन अपडेट है कि नहीं, ठीक है? अगर आपका व्हाट्सएप एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो उसे आप ज़रूर अपडेट करना, ठीक है? तो यहाँ पे मैं जाता हूँ अपने व्हाट्सएप के एप्लीकेशन को यहाँ पर अपडेट कर लेता हूँ। देखो, वैसे अपडेट करने से आपका प्रॉब्लम मोस्टली केसेस में सॉल्व हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि आपका व्हाट्सएप यहाँ पे चलता नहीं है। तो जो नोटिफिकेशन का इश्यू आता है वो कभी-कभी आपको व्हाट्सएप के इस वाले प्रॉब्लम की वजह से भी आ सकता है। तो मेक श्योर आपको अपना व्हाट्सएप एप्लीकेशन अपडेट कर लेना है। फिलहाल यहाँ पे अभी ये स्लो अभी अपडेट होगा क्योंकि मेरा नेट स्लो चल रहा है, तो फिलहाल मैं अपडेट को यहाँ पे कैंसिल कर लेता हूँ। लेकिन आपको अपडेट ज़रूर करना है। उसके बाद दूसरा सेटिंग, आपको अपना व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करना है और यहाँ पर आपको जाना है अपने व्हाट्सएप के सेटिंग में। यहाँ पे आप जब जाओगे व्हाट्सएप के सेटिंग में तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन का। देखो, यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इस नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिख रहा है जितने भी सारे एक 2 3 4 5 6 7 8, ये जितने भी सारे आपके नोटिफिकेशन है व्हाट्सएप के, इसमें से कोई भी नोटिफिकेशन आपका बंद नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी आपका बंद है तो उसको आपको तुरंत के तुरंत चालू कर देना है। इसमें से एक भी नोटिफिकेशन आपका बंद नहीं होना चाहिए, सभी के सभी आपका चालू होना चाहिए, ठीक है? अगर कोई भी बंद है तो आपको उसको चालू कर देना है। उसके बाद जो तीसरा व्हाट्सएप का एक और सेटिंग है जो आपको प्रॉपर तरीके से चेकआउट करना है। ये जो आपका व्हाट्सएप एप्लीकेशन है इसको आपको होल्ड करना है। होल्ड करके यहाँ पर एप्लीकेशन इन्फो दिख रहा है, व्हाट्सएप के इस वाले सेटिंग में आना है और आके आपको यहाँ पे देखो ऊपर की तरफ या फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है। तो इस नोटिफिकेशन के ऑप्शन को देखना और यहाँ पे आके आपको चेक करना है कि व्हाट्सएप में आपको ये जो नोटिफिकेशन है ये आपका बंद तो नहीं है। अगर ये आपका बंद रहेगा तो आपको व्हाट्सएप का कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, ए टू जेड कोई भी नोटिफिकेशन आपको व्हाट्सएप नहीं भेजेगा, चाहे फ़ोटो का हो, कॉलिंग का हो, मैसेज का हो, कोई भी नोटिफिकेशन आपको व्हाट्सएप नहीं भेजेगा। तो मेक श्योर ये नोटिफिकेशन आपका सबसे मेन नोटिफिकेशन है, ये आपका कभी भी बंद नहीं होना चाहिए। अब उसके बाद अगर आप यहाँ पे आ गए हैं और आपने यहाँ पे आके चेक किया कि आपका जो मेन वाला नोटिफिकेशन है वो आपका चालू है, लेकिन फिर भी आपको व्हाट्सएप में मैसेज का प्रॉब्लम हो रहा है, नोटिफिकेशन आपको नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब है यहाँ पे देखो नीचे की तरफ जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चैट नोटिफिकेशन। देखो यहाँ पे दिख रहा है चैट नोटिफिकेशन। तो ये चैट नोटिफिकेशन अगर आपका बंद रहा तो भी आपको व्हाट्सएप के जितने भी सारे चैट के मैसेजेस हैं उसके नोटिफिकेशन आपको नहीं आएंगे। तो मेक श्योर ये भी आपका चालू रहना चाहिए, ठीक है? बस ये जितने भी सारे आपके व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन है सभी के सभी आपको चालू रखना है, उसके बाद आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा।